अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकात। क्या आपको बहुत ज़्यादा अक्सर जमाइयाँ आती हैं? आपकी 8 घंटे की मिनिमम नींद पूरी हो चुकी हो, आप पिल्स पे ना हो, नींद आवर दवाइयाँ ना ले रहे हों, फिर भी आपको जमाइयाँ आती हैं। बाज़ दफ़ा ऐसे माहौल में जमाइयाँ आती हैं जब आप अपने दोस्तों, रिश्तेदारों या अपनी जॉब साइट पर हैं और ये आपको बार बार फ्रीक्वेंटली आती हैं, तो ये सेगमेंट आपके लिए है। बिला जरूरत बार बार जमाइयों यानी यौन करना इस बात की दलील है कि कोई आप पर अमलियात कर रहा है, कोई आप पर जादू का हमला तैयार कर रहा है। यहां मैं ये भी अर्ज कर दूं कि जमाइयां आना किस किस्म के जादू की दलील है।